आज की राइड तो वाकई में यादगार रही है यार। तो अगर ये व्लॉग पसंद नहीं आया तो क्या चाहिए तुम कमेंट कर देना यार। क्या नहीं है आज की लाइनअप में, V4 भी है, जेन 3 भी है, A1000 भी है, सब है। ऊँचा मामला। हाँ जी, फोटो ले लो, सबसे एक फोटो ले लो। एक और आ गया। आज तो एंड हो गया।